नाक से खून निकल रहा है, क्या आप प्लीज मुझे एक टिश्यू दे देंगी? हाँ बेटा ये लो। ब्लू? मम्मी मेरा खून ब्लू कलर का क्यों है? क्योंकि ये लड़की अलग ही दुनिया में रहती है। नाक में कैचपेन से नीला रंग लगाने से खून नहीं हो जाता। मिंकी तू अभी इसी वक्त मेरे घर से बाहर निकल जा। पर मम्मी मैं कहाँ जाऊंगी? वो सब मुझे नहीं पता, बस यहाँ से जाओ। इन बच्चों वाले हरकतों पर पेरेंट्स इस तरह का रिएक्शन नहीं देते। इससे उल्टी पुल्टी विचार आते कहाँ से इन्हें? मैं क्या बताऊं? अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल